So y is a negative number such that y equals, खतरनाक सी इक्वेशन लिखी है, हमें बताना है y की वैल्यू क्या है आउट ऑफ द गिवन ऑप्शंस। लॉग के क्वेश्चंस ऑनेस्टली बहुत डिफिकल्ट नहीं होते, ठीक है। इसमें सिंपल है कि हम दोनों साइड क्या करें, लॉग ले लें, साइड भी लॉग ले लो, इस साइड भी लॉग ले लो, दोनों साइड लॉग ले लो, टेकिंग लॉग बोथ साइड्स। अब अगर हम लॉग लेते हैं, अगर आप लॉग के बेसिक रूल्स जानते हो तो ये इसकी पावर है 2 की ये आगे आ जाएगी। अगर किसी को पता है कि लॉग x टू द बेस a जो होता है उसमें ये पावर आगे आ जाती है, यानी ये a log x बन जाता है। इन दिस केस ये पूरी पावर है ये आगे आ जाएगी और ये पूरी पावर है ये आगे आ जाएगी। सो व्हाट वी कैन राइट इज इट इज pi square log 5 to the base 3 log 2 into में this should be equal to, इसको आगे ले आइए, this will be log 3 to the base 2 into log 5। अब इन दोनों को और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, इसके लिए भी आपको ये पता होना चाहिए। अगर मान लो log x to the base a है तो you can write this as log x upon log log के तो यार 8-10 ही फॉर्मूले हैं, बहुत ही सिंपल है। You should go through the formula and it is very easy. This is y square into log 5 on log 3 into log 2 is equal to log 3 upon log 2 into log 5। कुछ कट रहा है, log 5 से कट रहा है। ये इधर क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, ये इधर, देन वी कैन राइट y स्क्वायर इज इक्वल टू log 3 अपॉन log 2 का होल स्क्वायर। अब ये ऐसे जैसे हम करते हैं ना, y स्क्वायर इज इक्वल टू मान लो 4 है तो y इज इक्वल टू क्या होता है, प्लस माइनस 2। इसका मतलब है y इज इक्वल टू हम लिख सकते हैं प्लस माइनस log 3 अपॉन log 2। लेकिन क्वेश्चन कहता है y इज अ नेगेटिव नंबर, सो वी नीड टू टेक ओनली नेगेटिव वाला केस। सो वी कैन राइट y इज इक्वल टू माइनस log 3 अपॉन log। अब इसको बेसिकली वाइस वर्सा इस वाले फॉर्मूले से ऐसे भी तो लिख सकते हैं, माइनस log ऑफ, बिकॉज log 3 अपॉन log 2 को log 3 टू द बेस 2 भी लिख सकते हैं। अब हम वाइस वर्सा कर रहे हैं, सेम फर्स्ट वाले फॉर्मूले से हम ये भी लिख सकते हैं, ये -1 है ना, ये पावर इधर आ जाएगी तो इट विल बी log 3 की पावर -1 टू द बेस 2। 3 की पावर -1 क्या होती है, log 1/3। That should be our answer if I can find that. It's an option. It's a very easy question.